तो भाई फाइनली गिव अवे ऑफिशियली अनाउंस हो चुका है और ये साइकिल आपको कैसे मिलेगी चलो बताता हूँ। तो भाई शाम को अब्बू सर भाई आ जाते हैं मुझे लेने के लिए। हाँ भाई मुझे पता है आप हेलमेट नहीं लाए, मैं पहले से लेके बैठा हूँ। और रास्ते में मिल जाते हैं हमें जुबैर भाई, तो हम तीनों निकल जाते हैं सीधा साइकिल लेने के लिए। और ये एक हेलमेट की दिक्कत तो हमारी शुरू से ही है, अब क्या ही कर सकते हैं यार। और ये गाड़ी के डर से देखो किसी के घर में घुसेड़ दी गाड़ी। अबे भाई जल्दी बाहर निकालो। और फिर आ गए थे हम साइकिल लेने के लिए। नहीं भाई अभी साइकिल रिवील नहीं करेंगे, ये साइकिल रिवील होगी संडे को। और आप लोगों को गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए सिर्फ 2 स्टेप करने हैं, अकाउंट को फॉलो करना है और एक बढ़िया सा कमेंट। क्या पता आपका कमेंट आपको साइकिल का विनर बना दे। तो भाई मेक श्योर फॉलो करके जरूर से रखना। और फिर कर देते हम साइकिल का पेमेंट। अब भाई पेमेंट बता नहीं सकता कितने का करा है। और इसके बाद हम ले लेते हैं भैया का एक छोटा सा इंटरव्यू। और हाँ यार बहुत से लोगों को लग रहा है कि गिव अवे फेक कर रहे हैं। अरे भाई यार आप भी आ जाओ, क्या पता साइकिल आपको ही मिल जाए। और मैं फिर एक बार बता देता हूँ, संडे को शाम को आना है आपको 5 बजे करबला मैदान के अंदर, तभी करेंगे साइकिल को रिवील। अरे सुबेर भाई रुक जाओ, संडे तो आने दो। और साइकिल लेके हम तीनों निकल जाते हैं सीधा मगरिब की नमाज पढ़ने के लिए। चलो मिलते हैं नेक्स्ट तगड़े से ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, लव यू, फॉलो फॉर मोर।